हेलो पेरेंट्स, मोनालिसा ऑडियो टिप्स चैनल को आपन को बहुत बहुत स्वागत। आज यही वीडियो रे आमे जानिबा कि शिशुर थंडा काश होइतिले तार घरे उपचार कौन करा जाई परिबो एवं कौन सब खाइबा द्वारा शिशुर थंडा काश दूर होइथाय। तो चलंतु डेरी न करी वीडियो को स्टार्ट करिबा। प्रथमतः जितेबले सीजन चेंज हुए बा गोटे ऋतु आउ गोटे ऋतु चेंज हुए सेतेबले छुआ को थंडा काश हेबा गोटे नॉर्मल कथा होइथाय एवं प्राय छुआ मानकु थंडा काश लागी रही थाए। तो बहुत पेरेंट थांती तांको छुआ मानकु थंडा काश हेले तुरंत डाक्टर को देखाई थांती। तो मो मतरे छुआ को जदि थंडा काश होइथाय तेबे डाक्टर पाखक आदौ जातु नहीं, कहीं ना घरे उपचार ही तार थंडा काश भल हो पारिबो। सेथिपाई आज यही वीडियो रे मु आपण मानको केतेटी इम्पोर्टेंट टिप देवी जहाँ आपण छुआर थंडा काश बहुत जल्दी भल हो जिवो। प्रथमे तो महू एवं अदार रस खाइबा पाई देबे, देखिबे थंडा काश बहुत जल्दी भल हो जिवो। यह मुख्यतः 1 वर्षରୁ अधिक छुआ को देई पारिबे। सेकेंड रे मु आपण मानकु कहिबे कि तुलसी पत्र रस एवं महू को देले मध्य थंडा काश बहुत जल्दी भल होइथाय। नेक्स्ट रे मु आपण मानकु कहिबे कि अत्यधिक ठंडा होइथिले किछि जुआणी एवं रसुण को हल्का उषुम करी गोटे सफा कनारे बांधी देबे एवं छुआ जेतेबेले शोइथिबो ता नाक पाखरे रखिदेबे, जहाँद्वारा ताको निश्वास नेबारे बहुत आराम लगी थाए। नेक्स्ट रे मु आपण मानकु कहिबी कि तुलसी पत्र एवं अदार रस को खाइबा को देले मध्य शिशुर थंडा काश भल होइथाय। आशा करुछि वीडियोटी आपण मानक पई हेल्पफुल होइथिबो। जदि भल लागिथिबो तेबे हम चैनल को लाइक, कमेंट, शेयर एवं सब्सक्राइब कर देबे। थैंक्स फॉर वाचिंग।